ناظرین السلام علیکم، روشن ٹی وی خبر نامے میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آغاز کرتے ہیں حدیث مبارکہ سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بدن میں گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، جب وہ درست ہو تو سارا بدن درست ہوتا ہے، اور جب وہ خراب ہو تو سارا بدن خراب ہو جاتا ہے۔ ہوشیار رہو کہ وہ قلب ہے۔ حدیث مبارکہ ابن ماجہ۔ تفصیل سے ہم نظر ڈالتے ہیں آج کی ہیڈ لائنز پر۔ 30 روزہ ایکشن پلان کے تحت ضلع میں صفائی کی مہم جاری، ضلع کلیکٹر کا دورہ، انہوں نے مختلف منڈلوں کا جائزہ لیا اور عدم صفائی پر برہمی ظاہر۔ ڈیولپمنٹ کا دعویٰ کرنے والے قائدین کہاں ہیں؟ آرمور کی عوام کا سوال۔ ناپختہ و غیر ہموار سڑکیں و نالیاں عوامی مصیبت کا سبب، بارش کا پانی مکانوں میں داخل۔ امجد اللہ خان خالد نے مجلس قائد مرزا معز بیگ سے تعزیت کی، انہوں نے کہا کہ میں ان کے غم میں برابر کا شریک ہوں۔ ناگرام کے 3 مہلوک بچوں کے معاملے میں بھی ضلع انتظامیہ کی خاموشی پر انہوں نے سوال اٹھایا۔ تنظیم اسلام معاشرہ و ازل منکرات کی جانب سے اسلامی کیلنڈر کی تباد، سید مجیب علی نے رسمی اجرا انجام دیا۔ اسلامی اقدار و تعلیمات زندگی میں نافذ کرنا بقا کے لیے لازمی، اکابرین کا احساس۔ اب خبریں تفصیل سے۔ ضلع میں 30 روزہ ایکشن پلان کے تحت صفائی مہم جاری، ضلع کلیکٹر نے آج ڈچپلی، اندلوائی اور جکران پلی منڈلوں کا دورہ کیا۔ عدم صفائی پر انہوں نے اپنی شدید برہمی کا اظہار کیا اور خاطی عہدیداروں کو شوکاز نوٹس دینے کی ہدایت جاری کی۔ ضلع کلیکٹر رام موہن راؤ نے آج ڈچپلی، اندلوائی اور جکران پلی منڈلوں کا دورہ کرتے ہوئے 30 روزہ ایکشن پلان کے تحت جاری صفائی کے کاموں کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر انہوں نے مقامی عہدیداروں کے تساہل پر شدید برہمی کا اظہار کیا اور کہا کہ عوامی مقامات کو صاف ستھرا رکھنے کے واضح احکامات کے باوجود صفائی میں عدم دلچسپی ناقابل برداشت ہے۔ انہوں نے ضلع پنچایتی آفیسر کے ذریعے بس عہدیداروں کو شوکاز نوٹس جاری کرنے کی ہدایت دی۔ اندلوائی منڈل کے بس اسٹینڈ پر عدم صفائی پر بھی ضلع کلیکٹر برہم ہوئے اور ریجنل مینیجر کو ہدایت دی کہ ضلع کے تمام بس اسٹینڈوں کی ہنگامی صفائی کو یقینی بنائیں۔ ضلع کلیکٹر نے تمام ہی عوام کے جمع ہونے والے مقامات کو صاف ستھرا رکھنے کی ہدایت۔ کہاں ہے ڈیولپمنٹ جس کے دعوے سیاسی قائدین کرتے ہیں؟ آرمور کی عوام کا سوال۔ وارڈ نمبر 3 کے رنگاچاری نگر اور ہاؤسنگ بورڈ کالونی میں سہولتوں کا فقدان، کچی سڑکیں عوام کی مشکلات کا سبب، نالیوں کی عدم موجودگی، پانی کی نکاسی کا مسئلہ، گندا پانی مکانوں میں داخل ہو رہا ہے، عوام نے اس مسئلے کی یکسوئی کا مطالبہ کیا۔ آرمور کے وارڈ نمبر 3 کی ہاؤسنگ بورڈ کالونی اور رنگاچاری نگر کالونی میں عوام شدید مشکلات کا شکار ہے۔ سیاسی قائدین کے بلند بان ڈیولپمنٹ کے دعووں کے برعکس ان کالونیوں کی عوام ہر طرح کی سہولتوں سے محروم ہیں۔ کچی سڑکیں اور ان میں پڑے ہوئے گڑھے عوام کی دشواریوں کا سبب بن رہے ہیں اور ان سڑکوں پر چلنا پھرنا دشوار ثابت ہو رہا ہے، اور ساتھ ہی نالیوں کی عدم تعمیر و عدم درستگی کی وجہ سے مشکلات کا سامنا ہے۔ نالیوں کا گندا پانی بارش کے پانی کے ساتھ مل کر سڑکوں پر ذخیرہ ہو رہا ہے، اور ساتھ ہی یہ گندا پانی بہاؤ کا راستہ نہ پا کر اطراف کے مکانوں میں داخل ہو رہا ہے اور عوام کو مصیبتوں کا شکار بنا رہا ہے۔ مقامی عوام کا کہنا ہے کہ معمولی سی بارش میں بھی اس علاقے بالخصوص رنگاچاری نگر کے مکانوں کے اندر پانی داخل ہو رہا ہے۔ اس سلسلے میں متعدد نمائندگیاں بے فیض ثابت ہو رہی ہیں۔ عوام نے سوال کیا کہ کہاں ہے وہ ڈیولپمنٹ جس کا دعویٰ سیاسی قائدین کرتے ہیں۔ عوام نے ارباب مجاز سے اپیل کی کہ وہ اس مسئلے کی یکسوئی کرواتے ہوئے عوام کو راحت فراہم کرے۔ موڑ پردلو دودکل کالونی رنگاچر نگر ہاؤسنگ بورڈ ایا ఏదైతే మన ఆరుమూరు ఎమ్మెల్యే గారు మరి అభివృద్ధి పథంలో నడుస్తున్నా అంటున్నారు, ఆరుమూరు అభివృద్ధి పథం కాదు, మన ఆరుమూరులోని 3వ వార్డు కాదు, దాదాపు కొన్ని వార్డులలో కానీ మన మరి ఆరుమూరులో 3వ వార్డు ప్రత్యేకంగా ఎక్కడ వేసినా గుంగడు అక్కడనే ఉన్నది. మరి కమిషనర్ గారు కానీ ఎమ్మెల్యే గారు కానీ దాదాపు అన్ని మేము అభివృద్ధి చేస్తున్నాం, అక్కడ చేసినాం ఇక్కడ చేసినాం అంటున్నాం అయ్యా. దాని నిదర్శనం నిన్నాక మన 3 రోజుల కిందనే భారీ వర్షం పడ్డది రాత్రిపూట. ఆ రాత్రిపూట వర్షానికి మన ఆరుమూరులోని హౌసింగ్ బోర్డు కాలనీలో దాదాపు 10 నుంచి 20 ఇళ్లలో వాటర్ వచ్చేసి, ఏదైతే మనం పండుకునే మంచం దాకా కూడా వాటర్ వచ్చినాయి. దాన్ని ఏంటంటే డ్రైన్ వర్క్లు ఎక్కడిదక్కడ ఆగిపోవడము, రోడ్లు ఎత్తుకోవడం, నదులని ఇంకా రోడ్లు దాదాపు రంగాచార కాలనీలో ఇప్పటికి కూడా మొత్తం మురం తేలి కంకర్. ترجمان MBT امجدullah خان خالد کا دورہ نظام آباد۔ انہوں نے سینئر مجلسی قائد مرزا معز بیگ سے اظہار تعزیت کی۔ حال ہی میں مرزا معز بیگ کے داماد کا حادثے میں انتقال ہو گیا تھا۔
अमजदुल्ला खान खालिद ने अपने गहरे दुख का इजहार किया और साथ ही नागरम के महलूक तलबा को इंसाफ की फरहमी में ताखिर पर जिला इंतजामिया पर कड़ी तनकीद की। मजलिस बचाओ तहरीक के तर्जुमान अमजदुल्ला खान खालिद अपने दौरे निजामाबाद के मौके पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सीनियर कायद मिर्जा मोइज बेग के मकान पहुंचे और इनसे दिली इजहार ताजियत की। मिर्जा मोइज बेग के दामाद हाल ही में सड़क हादसे में जख्मी होकर चंद दिन जेरे इलाज रहे और फिर इनका इंतकाल हो गया। महज चंद माह में ही मिर्जा मोइज बेग की जवां साल दुख्तर बेवा हो गई। इस सानहे पर अमजदुल्ला खान ने अपने दिली रंज व गम का इजहार किया और बताया कि मिर्जा मोइज बेग से इनके वालिद मरहूम मोहम्मद अमानुल्ला खान से करीबी मरासिम थे और वो अपने वालिद के साथी के गम में बराबर के शरीक है। मैं जो है हमारे मिर्जा मोइज बेग साहब के मकान आया हूँ। मेरे वालिद मरहूम अमानुल्ला खान साहब के उस जमाने के साथी हैं। इनके ख़ानदान में एक सानिया हुआ कि इनके जवान साल दामाद अलहाज मोहम्मद परवेज साहब, जो जिनकी उम्र 25 साल थी और हाल ही में उनकी लड़की से शादी हुई थी, तो आज से कुछ 20 दिन पहले तो 11 सितंबर के दिन अपनी फैमिली के साथ आ रहे थे अलहाज मोहम्मद परवेज साहब। एक्सीडेंट हुआ, उस बहुत शदीद जख्मी हुए, फिर दवाखाने में एक दो ऑपरेशन होने के बाद में इंतकाल हो गया। और सबसे पहले तो मैं हमारे मिर्ज़ा मोइज़ बेग साहब को अल्लाह ताला सब्र जमील अता फरमाए और उनकी लड़की को सब्र जमील अता फरमाए, उनके तमाम अफराज ख़ानदान को सब्र जमील अता फरमाए और मरहूम को मग़फ़िरत अता फरमाए, हमारी दुआ है। अमजदुल्ला खान खालिद ने इस मौके पर नागराम में पेश आए हादसे पर जिले इंतजामिया की सुस्त रफ्तार कार्रवाई पर भी तश्वीश का इजहार किया। उन्होंने कहा कि मोहर्रम माफिया की गफलत और लापरवाही का शिकार 3 कमजिन बच्चे हुए थे। इनके खानदानों को इंसाफ दिलाने के बजाय जिले अरबाब मजाज की बेहिसी अफसोसनाक है। उन्होंने बताया कि माइनॉरिटी कमीशन की नोटिस पर भी अब तक जिले इंतजामिया ने कोई जवाब नहीं दिया। अमजदुल्ला खान ने इस मामले में हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाने के अज़्म का इजहार किया। इस मौके पर जिला MBT सदर अब्दुल कादर साजिद, सिटी MBT सदर अब्दुल बासित, सीनियर कायद मोहम्मद फारूक और मीर बशारत अली के अलावा दिगर मौजूद थे। सर में जितने बाल है उतने अखिलियती कायदीन है निजामबाद में, हर पार्टी में है, कांग्रेस में है, TRS में है, TDP में है, किसी ने भी उनके मकान पर आके उनको पूछा नहीं है। तो हमने जो है मजलिस बचाओ तहरीक की तरफ से माइनॉरिटी कमीशन तेलंगाना स्टेट माइनॉरिटी कमीशन के चेयरमैन जनाब खमरुद्दीन साहब से मुलाकात करते हुए ये तीनों बच्चों की जो वालिदैन है, वालिदा है ख़ास तौर पे, एक तो ऐसा है कि उसको एक ही बेटा था, वो बच्चा शहीद हो गया, तो हम कमीशन में दरख्वास्त डाले तो कमीशन के चेयरमैन ने कलेक्टर निज़ामबाद और SP निज़ामबाद को नोटिस इशू किया कि इस मसले पर ये कैसा हुआ और क्या कानूनी कार्रवाई कर रही और आइंदा ऐसे हालात नहीं पेश आना और इनको एग्जरेशिया कब दे रहे बोलते। लेकिन वो नोटिस इशू होके भी तकरीबन 1 महीने का अरसा हुआ अभी तक, यानी कलेक्टर हैदराबाद और कलेक्टर निज़ामबाद और कमिश्नर ऑफ पुलिस माइनॉरिटी कमीशन को रिस्पॉन्ड नहीं किए। हमें 2-3 दिन का इंतज़ार देखेंगे, अगर नहीं हो सका तो हाई कोर्ट में रिट डालेंगे। ऑल इंडिया जमीतुल कुरैश की जानिब से ओशो मार्शल आर्ट में शानदार मुजाहरा करते हुए कौमी सतह के मेडल्स हासिल करने वाले खिलाड़ियों को तहनियत पेश की गई। रफीक कुरैशी ने खिलाड़ियों की शालपोशी व गुलपोशी की और नौजवानों को तलखीन की कि वो खेलों में जरूर हिस्सा लें। ऑल इंडिया जमीतुल कुरैश एक्शन कमेटी की जानिब से ओशो मार्शल आर्ट में शानदार मुजाहरा करते हुए नेशनल सतह के मेडल हासिल करने वाले खिलाड़ियों को तहनियत पेश की गई। इस प्रोग्राम की सदारत सदर जमीतुल कुरैश रफीक कुरैशी ने की, जबकि मास्टर उमर फारूक ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। इस प्रोग्राम में नेशनल मेडल हासिल करने वाले खिलाड़ियों को जमीतुल कुरैश एक्शन कमेटी की जानिब से तहनियत पेश की गई, जिनमें मोहम्मद अवेज ने जॉन शो आर्ट में सिल्वर मेडल हासिल किया, जबकि शेख अंसार ने गन शो आर्ट में ब्राउन और उमेरा फरीन ने धान शो आर्ट में ब्राउन मेडल हासिल किया। इन खिलाड़ियों ने मास्टर उमर की जेर निगरानी तरबियत हासिल की है और शानदार मुजाहरा करते हुए कौमी सतह पर मेडल्स हासिल किए। रफीक कुरैशी ने कहा कि नौजवानों का खेलों की तरफ बढ़ता हुआ रुझान हौसला अफजा है, वरना बेशतर नौजवान बेकार तफरियात में अपनी जिंदगी का कीमती वक्त जाया कर देते हैं। उन्होंने नौजवानों को तलखीन की कि वो खेलों में हिस्सा ले, जिससे न सिर्फ
शोहरत हासिल होती, बल्कि साथ ही जिस्मानी व जहनी चुस्ती व पूर्ति मिलती है और साथ ही सेहत व तंदुरुस्ती भी बरकरार रहती है। इस प्रोग्राम में अब्दुल रज्जाक कुरैशी, अब्दुल रहीम कुरैशी, खलील कुरैशी, गौस कुरैशी, मोहम्मद कैसर कुरैशी और अमान कुरैशी के अलावा दीगर शरीक थे। आजकल बच्चे होटलों में बैठ के फल फ्राक वगैरह खा के हालात बहुत खराब कर रहे हैं कि बहुत अच्छा है सीखने के लिए, क्योंकि तड़प है अपने भाई सब आगे बढ़ना। खाली होटलों में बैठ के लोग क्या है सोचे अपने फजूल टाइम खराब कर रहे हैं। गर्जियन की तरफ से मैं बहुत दिल से उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। जो मेडल मार के लेकर आए उनकी गुरपोशी सम्मान कर रहे, उनका दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि स्पोर्ट्स के लिए पहले जो आगे आ रहे बढ़ के जो बच्चों को हिम्मत अफजाई दे रहे उसके लिए शुक्रिया अदा करते हैं। जिसमें से ये अब की बार नहीं है, नेशनल ईयरली हर टाइम नेशनल से मेडल्स आ रहा। वुशु के अंदर एक वुशु एक मार्शल आर्ट से वुशु के अंदर हर साल कंटिन्यू लगातार मेडल लेते जा रहे हैं, बच्चे खेलते जा रहे हैं। वुशु एक स्पोर्ट्स गेम है। आज के पीरियड में जैसा एजुकेशन है उसी तरीके से स्पोर्ट्स की जरूरत है, ताकि स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट के बेस में बच्चों को एजुकेशन विद वैकेंसी जॉब्स के लिए स्पोर्ट्स कोटे के अंदर ये सर्टिफिकेट वैल्यूबल हो। तंजीम इस्लाह माशरा व अज़ला मुनकिरात की जानिब से इस्लामी हिजरी कैलेंडर की तबाद सैयद मुजीब अली डायरेक्टर नॉलेज पार्क इंटरनेशनल स्कूल ने रस्म इजरा अंजाम दी। सदर तंजीम कादिम मोहम्मद नईम ने कहा कि इस्लामी अकदार की पासबानी और इस्लामी तालीमात को अपनी जिंदगी में नाफिज कर लेना हमारी बका के लिए लाजमी है। तंजीम इस्लाह माशरा व अज़ला मुनकिरात की जानिब से इस्लामी हिजरी कैलेंडर की तबाद करवाई गयी। इस इस्लामी कैलेंडर का डायरेक्टर नॉलेज पार्क इंटरनेशनल स्कूल सैयद मुजीब अली के हाथों रस्म इजरा अमल में आया। इस प्रोग्राम की सदारत खादिम तंजीम अलहाज मोहम्मद नईम ने की। उन्होंने कहा कि इस्लामी अकदार व तालीमात हमारे लिए मशाले राह है। इन तालीमात को जब तक हम अपनी जिंदगियों में नाफिस ना कर लेंगे हमारी जिंदगी अधूरी और बेमकसद है। उन्होंने कहा कि इस्लामी कैलेंडर भी हमारी हयात का अहम जाब्ता है। सैयद मुजीब अली ने इस्लामी कैलेंडर की तबाद पर तंजीम के जिम्मेदारान को मुबारकबाद पेश की। It was a great event happened in the year of 623. मैं अखलाक की तकमील के लिए भेजा गया और सबसे बेहतर वो है जो अखलाक में सबसे अच्छे हों। मैदान हश्र की तराजू में सबसे वजनी अमल अच्छे अखलाक होंगे। ये दरअसल इसके पीछे अल्लाह ताला ने भी ये बात फरमाई कुरान हकीम में कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतरीन अखलाक पर फायज हैं। मैं ये कलिमात ईमान के अंदर बाकी रहने के लिए इसमें दुरूद शरीफ भी है और तस्बीह है और अस्तगफार। हामिद बिन गानम की जानिब से डीस निवास की सालगिरह तकरीब का अहतमाम। इस खुशी के मौके पर 200 खवातीन में चावल तकसीम किए गए। सालगिरह तकरीब में कई अहम शख्सियतों ने शिरकत की और डीस निवास को सालगिरह की मुबारकबाद देते हुए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। रुकन राज्यसभा डीस निवास की सालगिरह तकरीब धूमधाम से मनाई गयी। डीएस की 72वीं सालगिरह के मौके पर उन्होंने कई मुकामात पर केक काट कर खुशियाँ मनाई। मुस्लिम इलाकों में भी इनकी सालगिरह का जश्न मनाया गया। क्लासिक फंक्शन हॉल में सालगिरह तकरीब मुनक़िद की गई, जिसमें डीस निवास ने शिरकत करते हुए केक काटा। इस तकरीब का अहतमाम सीनियर कायद हामिद बिन गानम ने किया था, जिसमें मीर काजिम अली, मोहम्मद सत्तार बागबान, अब्दुल शुकुर सदर सीनियर सिटीजन वेलफेयर सोसाइटी और दिगर ने शिरकत की। इस मौके पर डीस निवास की सालगिरह की खुशी में 200 खवातीन में चावल तकसीम किए गए और इनकी केक से तवाज़े की गई और डीस निवास को दिली मुबारकबाद पेश की गई। यहाँ पर मेरा जन्मदिन मनाने का ख्वाहिश कर रहे थे मेरे नौजवान दोस्तों, उनके इन्विटेशन पे उनके ख्वाहिश थे। अब मुझे भी काफी दिन हुआ माइनॉरिटी भाई भाई लोग से बात नहीं करते,
ज्यादा एक मौका है मुझे आप लोगों से मुलाकात करके आपसे सलाम करके आपके हालात मालूम करने के लिए मैं समझा ये सही मौका है। इस मौके से जाकर आप सबसे कुछ सुन सकती है ताकि हालात मालूम करिए। निजामाबाद से ताल्लुक रखने वाली तालिबा माहिन फातिमा को दुबई में तहनियतों का सिलसिला जारी है। उसका अबाकस इंटरनेशनल कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आलमी सतह के मुकाबले के लिए इंतखाब हुआ। मोहम्मद मुजाहिद और दिगर की जानिब से इस तालिबा को तहनियत पेश करते हुए हौसला अफजाई की गई और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया गया। अबाकस इंटरनेशनल कॉम्पिटेटिव एग्जाम 2019 में जिला निजामाबाद से ताल्लुक रखने वाली तालिबा माहिन फातिमा वल सैयद मिसबाहुद्दीन ऑफिसर दुबई की मुख्तलिफ तंजीमों की जानिब से तहनियती सिलसिला जारी है। माहिन ने अबाकस इंटरनेशनल कॉम्पिटेटिव एग्जाम 2019 में तेलंगाना रियासती सतह के टेस्ट में कामयाबी हासिल की, जिसके बाद इनका आलमी सतह के मुकाबलों के लिए इंतखाब हुआ और माहिन को तहनियत पेश करने का सिलसिला जारी है। इसी सिलसिले की कड़ी के तौर पर 27 सितंबर को दुबई में एक पुरतपाक इस्तकबालिया तकरीब फार्मेसिस्ट इम्तियाज अहमद आरमूर की सदारत में मुनक्किद की गई, जिसमें मेहमान खुसूसी की हैसियत से मोहम्मद मुजाहिद फरजंद मोहम्मद अब्दुल कुद्दूस सीनियर लीडर निजामाबाद, इमरान जाबरी आरमूर और दिगर ने शिरकत की और इस कमसिन तालिबा की गोनागो सलाहियतों की जबरदस्त सताइश की। भैंसा डिवीजन के मुधोल मंडल में अवामी मुतालिबे की तकमील करते हुए सरपंच की निगरानी में एक कितराजी की सफाई अमल में आई। इस अराजी पर हफ्तावारी बाजार भी कायम होगा और साथ ही नौजवानों के लिए खेल के मैदान की भी सहूलत हासिल रहेगी। भैंसा डिवीजन के मंडल मुधोल में हफ्तावारी बाजार और खेल मैदान के लिए अरसे से मुतालिबा जारी था। इस सिलसिले में मुतादिद नुमाइंदगियों के बाद एक कितराजी का इंतखाब किया गया और आज मुधोल सरपंच वेंकटपुर राजेंद्र, नायब सरपंच और मुधोल ग्राम पंचायत ईओ राहुल और डोनर को ऑप्शन मेंबर मोहम्मद मिनाजुद्दीन फारूखी की निगरानी में इस अराजी की सफाई की गई। मुधोल में हफ्तावारी बाजार के अलावा खेल के मैदान की जरूरत महसूस की जा रही थी। इस जरूरत के पेश नजर इस कितराजी को साफ करते हुए दोनों मुतालिबात की एक सुई कर दी गई। इस तरह बाजार की सहूलत भी हासिल होगी और नौजवानों को खेलने के लिए मैदान भी दस्तियाब रहेगा। यहाँ लेंगे एक छोटा सा वक्फा। मियारी व बेहतरीन इलाज के लिए जिले का बाएतमाद दवाखाना आशीर्वाद हॉस्पिटल। जी हाँ, आशीर्वाद हॉस्पिटल, जहाँ पर तजुर्बेकार माहिर डॉक्टर्स हम वक्त मौजूद रहते हैं। सीना और फेफड़ों के आरएसए में परेशान मरीजों के लिए खुशखबरी। सीना बिलखसूस फेफड़ों के जुमला अमराज जैसे अस्थमा, सीओपीडी, पीपी निमोनिया, फेफड़ों में पानी का भर जाना, फेफड़ों का कैंसर और सिगरेट नोशी करने वाले अफराद की खांसी और बलगम जमा हो जाना जैसे अमराज का तशफी बख्श इलाज दस्तियाब रहेगा, क्योंकि जिले के चंद माहिर पल्मोनरी डॉक्टर्स में शामिल तजुर्बेकार डॉक्टर सैयद उमर अहमद एमबीबीएस एमडी पल्मोनरी की खिदमत हासिल है। इनकी माहिराना तिब्बी खिदमत से इस्तेफादा करते हुए तशफी बख्श इलाज करवाया जा सकता है। इसके अलावा डॉक्टर प्रशांत कुर्दोकर एमएस जनरल सर्जन और खवातीन के अमराज की माह डॉक्टर अरुणा कुर्दोकर एमबीबीएस डीजीओ की खिदमत भी हम वक्त दस्तियाब रही। तो फिर हमारे दवाखाने का पता नोट फरमाएं। आशीर्वाद हॉस्पिटल, जिला कोऑपरेटिव बैंक के सामने वाली गली में सरस्वती नगर रोड नंबर 2 निजामाबाद। सेल फोन नंबर 9515116133 या 8801029211। हर शख्स का ख्वाब एक खूबसूरत मकान, ऐसा मकान जो देखने वालों की नजरों को चकाचौंध कर दे और वो बेसाख्ता कहे कि मकान हो तो ऐसा हो। तो फिर अपने ख्वाबों को हकीकत में बदल डालें और अपने मकानों की तजमीन और डिजाइनिंग के लिए हमारी खिदमत से इस्तेफादा हासिल करें। आरआर क्राफ्ट एंड डेकोर, मक्का कॉम्प्लेक्स, शॉप नंबर 5, नस रिलायंस पेट्रोल पंप, रूबरू फ्रूट मार्केट, बोधन रोड, निजामाबाद। ऑटोकैड 2D और 3D प्लानिंग के लिए इंपोर्ट वॉलपेपर्स, कस्टमाइज्ड वॉलपेपर, होम कंस्ट्रक्शन, इंटीरियर डिजाइनिंग, विंडो ब्लाइंड, पीवीसी वॉल पैनल, वार्डन फ्लोरिंग, सेलिंग और ग्रास के अलावा दिगर कामों के लिए हमारे माहिर फनकारों की खिदमत से इस्तेफादा हासिल करें।
हमारा पता एक बार फिर नोट करें, आरआर क्राफ्ट एंड डेको, मक्का कॉम्प्लेक्स, शॉप नंबर 5, नस्त रिलायंस पेट्रोल पंप, रूबरू फूड मार्केट, बोधन रोड, निजामाबाद। हमर कैटरिंग जो बहुत ही मुख्तसर से अरसे में बेपनाह मकबूलियत और एतमाद हासिल कर चुकी है, 50 अफराद से लेकर 5000 अफराद तक की दावत का चाहनेशाह एहतमाम किया जाता है। हम अकसाम के पकवान बनाने वाले माहिर बर्तनों की खिदमत हासिल है। खूबसूरत व आरास्ता डाइनिंग टेबल्स पर पुरतकल्लुक जायकेदार खाने ऐसे के आपका दिल झूम उठे और आप बेसाख्ता कहने लगे के जायकेदार खाने बस खमर कैटरिंग के। तो फिर अपनी तकरीबात की मुकम्मल जिम्मेदारी मैं फंक्शन हॉल की बुकिंग, डेकोरेशन, वेटर्स और तमाम जिम्मेदारियों से आप बिल्कुल बेफिक्र होकर अपनी खुशियों को दोबाला कर सकते हैं। तो फिर हासिल कीजिए खमर कैटरिंग की बाएतमाद खिदमत। डायल कीजिए सेल फोन नंबर 8074699279 या 8099897 4 और रब पैदा करे प्रोपराइटर अब्दुल वासे से। याद रखिए जायकेदार और मियारी खानों के लिए सिर्फ और सिर्फ खमर कैटरिंग। वक्फे के बाद दोबारा आपका खैर मकदम है। मजीद बढ़ते हैं खबरों की जानिब। हैदराबाद राउंडअप। फीसद से ज्यादा निशानों से कामयाब तलबा को स्कॉलरशिप के जरिए हौसला अफजाई की जा रही है। इस प्रोग्राम में रियासती वजीर दाखिला ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। बुद्रेश्वर पन्नालाल पति और राम मनोहर लोहिया समिस्ता न्यास के जेरे एहतमाम स्कॉलरशिप्स और अवार्ड्स की तकरीब का एहतमाम अमल में आया, जिसमें रियासती वजीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली और ट्रस्टी शरद पित्ती ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। इस मौके पर 850 तलबा व तालिबात में जुमला 70 लाख रुपए की रकम स्कॉलरशिप्स के लिए तकसीम की गई। इन तमाम तलबा के निशानात का तनासुब 90% के लगभग है। इस मौके पर ट्रस्ट की जानिब से तलबा को हल्फ दिलाया गया कि आगे चलकर वो समाज में नुमाया मकाम हासिल करेंगे तो वो अपनी जानिब से कम अज कम एक तालिब इल्म को अपने अखराजात पर तालीम का इंतजाम करेंगे। रियासती वजीर दाखिला ने तलबा को इसी अज़्म व हौसले के साथ तालीम जारी रखने का मशवरा दिया। करते हैं जो अच्छी तरीके से तालीम हासिल करते हैं और बहुत अच्छे मार्क्स लाते हैं। इस ट्रस्ट के मेंबर श्री जी विजय कुमार साहब और खास तौर से आज का जो प्रोग्राम चला रहे हैं अजीत गुप्ता साहब, एक बहुत अच्छी बात थी। दुनिया में वही लोग मकबूल होते हैं, वही लोगों को जानते हैं जो लोगों के लिए जीते हैं और लोगों पर खर्चा करते हैं। लोग बाहर के अपनी औलाद के लिए रखते हैं, बहुत बखालत से रखते हैं और उन्हें कोई याद करने वाला नहीं होता। जो खर्चा करते हैं, जो औलाद को खर्चा करना सिखाते हैं, सेवा करना सिखाते हैं, वो बहुत बड़ी बात है। खासतौर से हमारे कारपोरेटर के मेरे बेटे की तरह है संतोष गुप्ता साहब यहाँ मौजूद है और हमारे बचपन के दोस्त कैलाश साहब भी यहाँ मौजूद है। हम हमेशा उनसे जब हमारा डेयरी फार्म पे हम काम करते थे उनकी दुकान जाते थे, उनसे माल लेते थे, तो बहुत हमारा उनका बहुत साझा था देना लेने का। तो दुनिया में ऐसे कोई यहाँ बद्रीशाल पन्नालाल पिती ट्रस्ट और रामनोहर लोहिया समता न्यास के ओर से करीब 900 स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप फॉर्म आज यहाँ स्कॉलरशिप एड दी है, स्कॉलरशिप ग्रांट की है, जिसमें तकरीबन 65-66 लाख रुपीज़ आज यहाँ पर दिए जा रहे हैं। ये दोनों ट्रस्ट और कई सर्विस एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है, उसमें से मेनली तो ये स्कॉलरशिप है, मेडिकल कैंप्स हैं, ऑर्फनेज एंड ओल्ड एज होम्स हैं, असिस्टेंस टू विडोज़ है और फिश प्रसादम के टाइम पे एक बहुत बड़ा कैंप वहाँ पे ट्रस्ट लगाता है। मैथ्स को शाहीन और सियासत की जानिब से नीट में खातिर ख्वाह मुजाहरा करते हुए मेडिसिन में दाखिला हासिल करने वाले तलबा को तहनियत पेश की गई। एक अच्छा डॉक्टर बनने और समाज की खिदमत करने की मेहमानों ने तलखीन की। इस मौके पर तलबा को तौसीफ नामे और अवार्ड्स पेश किए गए। मैथ्स को शाहीन और सियासत के ज़ेर एहतमाम नीट MBBS मेरिट अवार्ड तहनियती तकरीब का इनेकाद अमल में आया। इस तकरीब में 200 से ज्यादा तलबा व तालिबात में तौसीफ नामे और मेडल्स की तकसीम अमल में लाई गई। इस प्रोग्राम में चेयरमैन शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन डॉक्टर अब्दुल कदीर, मैथ्स को डायरेक्टर डॉक्टर इफ्तिखार मोहम्मद, मैनेजिंग एडिटर सियासत जहीर अली खान, डॉक्टर मोहम्मद फखरुद्दीन मैथ्स को, डॉक्टर गौस मोहियुद्दीन शादा ग्रुप, एजाज अहमद और दिगर ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन की जानिब से 761 तलबा व तालिबात को नीट की तरबियत दी गई।
जिन्होंने गांधी अपोलो उस्मानिया और काकतिया में मेरिट की बुनियाद पर दाखिला हासिल कर लिया। जो मेरिटोरियस स्टूडेंट्स मेडिकल कॉलेजेस में दाखिला लिए तकरीबन 500 के करीब, तेलंगाना के तकरीबन 33 मेडिकल कॉलेजेस में, जिसमें से 10 गवर्नमेंट कॉलेजेस, 4 माइनॉरिटी कॉलेजेस और दीगर कॉलेजेस में दाखिला लिए। ये 499 स्टूडेंट्स ए कैटेगरी सीट्स हासिल किए और न सिर्फ वो अपनी काबिलियत का मुजाहरा करें बल्कि अपने वालिदैन के जो एहसासात थे, उनकी जो कोशिशें थीं, उसको पूरा किया और कौम और मिल्लत के बेहतरीन मुस्तकबिल के एग्जांपल्स बने। ये मेरिटोरियस स्टूडेंट्स हमारे कम्युनिटी के एम्बेसडर्स रहेंगे। आज जो प्रॉब्लम्स आ गए हैं मेडिकल प्रोफेशन में, सिर्फ और सिर्फ बिना मनाना है, दूसरी चीज नहीं है। छोटी छोटी चीज को एमआरआई होना, छोटी छोटी चीज को सीटी स्कैन होना, आप लोगों से एक ही ख्वाहिश करूंगा कि आप 499 लड़के लड़कियां हैं और इंशाल्लाह 761 अल्लाह उन लोगों को भी अच्छे रास्ते पे लाए, वो लोगों से एक उम्मीद है कि आप एक इस्लाम के मुसलमान के मैसेंजर बन के जा रहे हैं। आपका बिहेवियर जो रहेगा गैर कौमों के साथ, वो सदियों इफेक्ट करेगा हमारे इस्लाम के बारे में। आप अच्छे से अच्छा बिहेव करिए, वो बिना मनाने की कोशिश मत करिए कि आजू बाजू वालों को देखते हैं। आप जब कॉलेज में जाते हैं तो आप एनआरआई के बच्चों को देखेंगे कि बेहतरीन से बेहतरीन कपड़े पहनते, अच्छे गाड़ियों में आते। ये लोग सिर्फ गाड़ियों और शादी करके पैसा कमाने के वास्ते आते हैं, ये कौम की खिदमत के वास्ते नहीं आते। मगर आप लोग कौम की खिदमत कर सकते हैं और बहुत अच्छा कर सकते हैं। इस साल माँ बाप पढ़े लिखे नहीं है और उसका पोतवा आज नीट का टॉपर, मैं समझता हूँ नीट के टॉपर का एक वैल्यू तो 10-8 करोड़ होंगी भाई। रेडियोलॉजी है ऑल इंडिया मजलिस इंकलाबे मिल्लत को मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन में जम कर देने नवाब मीर काजिम अली खान का बयान। हामिद हुसैन शुतारी ने एतराज किया और कहा कि नवाब मीर काजिम अली खान पहले अपनी सियासी जमात अम्बेडकर नेशनल कांग्रेस को कांग्रेस पार्टी में शामिल कर दे, बाद में दूसरों को मशवरा दे। सदर ऑल इंडिया मजलिस इनकलाब मिल्लत हामिद हुसैन शुतारी ने अपने सहाफती बयान में अम्बेडकर नेशनल कांग्रेस के सदर नवाब मीर काजिम अली खान के उस बयान की मजम्मत की, जिसमें उन्होंने मशवरा दिया कि ऑल इंडिया मजलिस इनकलाब मिल्लत की तश्कील के बजाय उसको मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन में शामिल कर दिया जाए। हामिद हुसैन शुतारी ने कहा कि नवाब मीर काजिम अली खान कई सालों तक कांग्रेस से वाबस्ता रहे और फिर मामूली से इख्तलाफात के बाद उन्होंने अम्बेडकर नेशनल कांग्रेस का क्याम अमल में लाया। नवाब काजिम अली खान को चाहिए कि वो दूसरों को मशवरा देने से कब अपनी जमात को कांग्रेस पार्टी में जम कर दे। मैं आपकी तवज्जो आज के अखबार सहारा में अल्हाज नवाब मीर काजिम अली खान सदर अम्बेडकर नेशनल कांग्रेस पार्टी के इस बयान की जानिब मुतवज्जो करना चाहता हूँ। उन्होंने ये नई जो जमात बनाई गई है ऑल इंडिया मजलिस इंकलाब मिल्लत को उन्होंने मशवरा दिया कि ये मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन में जम कर देना चाहिए। यकीनन नवाब साहब ने जो ऐलान किया है वो हकायक से बईद है, इसलिए नवाब साहब नेशनल कांग्रेस पार्टी में होश संभाला और जरे से नजरियाती इख्तलाफ पर उन्होंने अम्बेडकर के नाम पर एक पार्टी का क़याम अमल में लाया और उसके बाद वो जो है मुसलसिल काम कर रहे हैं। अगर आज के हालात का उनको तो नवाब साहब को चाहिए कि हम उन्हें मशवरा दे रहे हैं, इन हालात में आप अपनी जमात को
نیشنل کانگریس میں ضم کر دینا چاہیے۔ اختتام سے قبل ہیڈ لائن، 30 روزہ ایکشن پلان کے تحت ضلع میں صفائی کی مہم جاری، ضلع کلیکٹر کا دورہ، انہوں نے مختلف منڈلوں کا جائزہ لیا اور عدم صفائی پر برہمی ظاہر۔ ڈیولپمنٹ کا دعویٰ کرنے والے قائدین کہاں ہیں؟ آرمور کی عوام کا سوال، ناپختہ وہ غیر ہموار سڑکیں وہ نالیاں عوامی مصیبت کا سبب، بارش کا پانی مکانوں میں داخل۔ امجد اللہ خان خالد نے مجلس قائد مرزا معز بیگ سے تعزیت کی، انہوں نے کہا کہ میں ان کے غم میں برابر کا شریک ہوں۔ ناگرام کے تین مہلوک بچوں کے معاملے میں بھی ضلع انتظامیہ کی خاموشی پر انہوں نے سوال اٹھایا۔ تنظیم اسلام معاشرہ و ازل منکرات کی جانب سے اسلامی کیلنڈر کی تباد، سید مجیب علی نے رسمی انجام دیا۔ اسلامی اقدار و تعلیمات زندگی میں نافذ کرنا بقا کے لیے لازمی، اکابرین کا احساس۔ تو یہ تھی خبروں کی تفصیل، مزید خبروں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے دے اجازت، اللہ حافظ۔